दोस्तों, आज हम MSI VIGOR GK70 गेमिंग कीबोर्ड के बारे में अनबॉक्सिंग करने जाएंगे। पहले इसका लुक ले लेंगे, कैसा है कि बॉक्स का लुक। इस कीबोर्ड में आपको RGB एफेक्ट्स मिलेंगे, शाइनिंग होगी, अब आप यहाँ पे देख सके थोड़े बहुत यूजफुल की फीचर्स हैं, जैसे कि फुल RGB इलिस्ट्रेशन है। ईच की हैज़ इंडिविजुअल RGB लाइट बैकलाइट्स, चूज फ्रॉम मिलियंस ऑफ कलर्स एंड 14 डिफरेंट इफेक्ट्स फॉर मोस्ट पर्सनल RGB एक्सपीरियंस। आप जब गेमिंग खेलने जा रहे हैं, जब इस मैकेनिकल कीबोर्ड से बहुत कुछ फ़ायदा हो सकता है आपको। और देखते हैं कि एक्स्ट्रा की कैप्स इनसाइड, जैसे आपको इधर नज़र आ रहा है USB 2.0 है। ओके, अब अपन इसको ओपन करके देखेंगे इसका अंदर का कीबोर्ड का लुक कैसा आएगा। Just stay tuned, guys. Whoa. अभी आप देख सकते हैं, क्लोज है, क्लोज। यहाँ पे you can feel the gaming keyboard। यहाँ पे गेमिंग इसको हाईलाइट किया है, और इसके बैक भी चल देखेंगे। इसका साइड व्यू ऑफ कीज, इस कीबोर्ड के लिए क्या इसका कनेक्टिंग USB पोर्ट है। यू कैन कनेक्ट टू USB पोर्ट एंड आप इसको लगा के खेल सकते हैं गेमिंग। जैसे कि मैंने बोला था कि आपको यहाँ पे ऑलरेडी बोर्ड पे दिया था कि गेमिंग के की कैप्स एक्स्ट्रा, तो एक्चुअली हैव अ लुक हियर व्हाट कैप्स ही वाज गिविंग फॉर अस। यहाँ पे अपन को थोड़े कीज भी दिए, जो भी की अपन को कुछ 4 की ऐसे एक्स्ट्रा दिए हुए ना, चारों तरफ की इधर भी कोई भी कीज दिए तो एक्स्ट्रा दिए। और ये वाला की निकाल सकते हैं। मैं आपको पहले भी बोला था कि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो जस्ट यू कैन प्लग लाइक दिस एंड रिमूव लाइक दिस इजीली। हाँ, अभी अब एक ही निकल आए ना, अब इधर दूसरा की डाल के देखेंगे हम लोग। जस्ट फिक्स्ड। इफ यू वांट टू प्ले गेम्स देन अगेन आप इसको इजीली निकाल सकते हैं। So these are the extra keys with a plucker and this is a catalog. Along this, that's it, guys. We'll get these things with the keyboard. Namaskar.